नमस्कार प्यारे प्यारे किसानों, वीडियो को एंड तक देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। जो मैं आपको अभी जो वीडियो बना रहा हूं, जो आप वीडियो देख रहे हैं, इसके अंदर जिस भाई के पास श्री गणेश थ्रेसर है उनको ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर 2-3 प्रॉब्लम्स आ रही हैं जो जिनके पास है उनको सबको पता है। वो क्या प्रॉब्लम्स है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, जो भी प्रॉब्लम है वो भी दिखाऊंगा, जो अभी हम उसका सुधार कर रहे हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ जो है इसका गियर बॉक्स। ये आपको पता चलता होगा कि ज़्यादा पुराना थ्रेसर नहीं है, तो आपको मैं ये दिखा रहा हूँ जो इसका गियर बॉक्स है। आप अपने गियर बॉक्स को जाके ऐसे हाथ से पकड़ के ऐसे आप चेक कर सकते हैं। ऐसे चेक करने पर ये टक टक की आवाज़ आपको नहीं आनी चाहिए। अगर आपके थ्रेसर मशीन के अंदर ये टक टक की आवाज़ आएगी तो आपकी थ्रेसर की जो माल की सफाई है वो अच्छे से नहीं हो पाएगी, और जो दाना है वो भी भूसे में जाने की आपकी तकलीफ़ रहेगी। और उसके बाद और भी भूसे में दाने की भी रहेगी, सफाई भी नहीं रहेगी, और पीछे भी माल छानने के पीछे भी ज़्यादा आता है, क्योंकि इसके अंदर जो पले है वो ज़्यादा हो जाती है, तो तभी ये राउंड मारता है तो झटका पड़ता है। इसके बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ इसके अंदर जो अभी हमने चेंज नहीं किया। आपको चेंज करने के बाद पिछले वीडियो तक आप इंतज़ार करें। आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अंदर आपको ये दिख रही है प्ले हो रही है ये, तो इसको भी हम हटाएंगे। यहाँ पे अलग टाइप के लगाएंगे, जैसे अभी नई मशीनों में आ रहे हैं उस हिसाब से। तो उससे आपका माल की सफाई और यहाँ पे भी पीछे आना माल हो गया है, वो सब कुछ तकलीफ़ें ख़त्म हो जाएगी। तो आप हमसे कांटेक्ट भी कर सकते हैं और जानकारी भी ले सकते हैं। और इसकी जो पेटी को हमने बाईपास कर दिया, मतलब उससे हमारा कोई मतलब नहीं है। तो हमारा कोई मतलब नहीं है और उस पेटी से मतलब भी है, तो इसके लिए हमने 2 ऑप्शन बना दिए हैं। जो कंपनी का जो सिस्टम दे रखा है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, और हमने जो अलग से बनाया उसको मॉडिफाइड किया तो वो भी आप देख सकते हैं। ये यहाँ से इस शाफ्टिंग से ये पुली डाल दिया, ये पुली डाल के नीचे इधर पुली डाल दिया, शाफ्टिंग डाल दिया, ये डाल के आगे सामने बेरिंग डाल दिया। बेरिंग डाल के इसके पीछे जो नट वाला सिस्टम जो गियर बॉक्स के ऊपर होता है वैसा इससे हमें डाल दिया है। और जो इसकी जो ये रोड लगी हुई है ये नट वाली, तो ये रोड आप पेटी में भी कस सकते हो, गियर बॉक्स में, ये गियर बॉक्स में भी कस सकते हो और इससे भी सला सकते हो। तो हम क्या करते हैं कि जो किसान जो थ्रेसर मालिक है वो उनको हम दोनों सुविधा देते हैं। जो आपका पुराना सिस्टम है वो भी देते हैं, और हमने जो नया बनाया है वो तो है ही आपका ऑलरेडी। तो इसमें झटका नहीं रहेगा तो सानना आपका अच्छा चलेगा। जैसे आप बड़ी कंबाइन मशीन में देखते हो फैन बेल्ट से चलते हैं, बहुत सारे थ्रेसर चलते हैं, जैसे मूंगफली का हो गया है। तो जो ये आप देख रहे हैं, वीडियो लंबा हो जाएगा, ये भी हम साथ में देते हैं। उनकी मर्जी पड़े तो इससे भी सला सकते हैं कोई सेटिंग करने के लिए, और ये तो हम तो बनाते ही है। इसके अंदर जो ये आप देख रहे हो कौन सा, इसके अंदर आप जहाँ साइज़ रखनी चाहते हो वहाँ पे रख सकते हो, चाल को कम कर सकते हो, ज़्यादा कर सकते हो, पूरा सिस्टम इसके अंदर देते हैं। और ये इसके अंदर फिटिंग हो जाती है। फिटिंग होने के बाद में जो हम यहाँ की एग्जस्ट पट्टी देते हैं वो 2 भाग में देते हैं, जहाँ पे आपको सेटिंग करना वहाँ पे आप कर सकते हैं। और ये जो सानने के पीछे मैंने आपको पहले दिखाया, इसका भी मैं वीडियो बनाऊंगा, आप अगले वीडियो तक बने रहें हमारे साथ। और बाकी कंपनियों के थ्रेसर भी हम हर एक कंपनी की रिपेयर करते हैं। और जो ये आप सामने जो सामने जालियाँ देख रहे हैं, ये अपने नए थ्रेसरों के अपन नए भी थ्रेसर बनाते हैं, ये देख सकते हैं आप। ये सामने सैसिस भी पड़ा हुआ है। तो आप वीडियो को
अंत तक देख लिया है तो आप चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो और बहुत सारी जानकारी ले सकते हो। और बहुत सारी कंपनियों के थ्रेशर आए हुए पड़े, मैं आपको दिखा देता हूँ।